हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए मेडिसिन रिव्यू के वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के मेडिसिन रिव्यू के वीडियो में हिमालय की काफ़ी अच्छी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। यानी कि आज के मेडिसिन रिव्यू के वीडियो में हम हिमालय के कॉफलेट सिरप के बारे में बात करेंगे, जो कि एक कफ सिरप है और खांसी के लिए काफ़ी ज़्यादा रिलीफ करने वाला ये सिरप है। दोस्तों, हिमालय का प्रोडक्ट है, जो कि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन कंपनी है। बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन्स को मार्केट करने का, मैन्युफैक्चर करने का काम करती है। तो गाइज़, आज की वीडियो में सिरप के बारे में कंप्लीट डिटेल में जानेंगे, जैसे कि इस सिरप के क्या क्या फ़ायदे आपको मिल जाते हैं, साथ ही दोस्तों कितने समय तक इसको यूज़ करना चाहिए और किस तरह की खांसी में आपको फ़ायदा करता है, डॉक्टर्स द्वारा क्या इसकी डोज़ रिकमेंड की जाती है। कंप्लीट जानकारी आज के वीडियो में बताने वाले हैं। आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक कंप्लीट वॉच करें। साथ ही दोस्तों, चैनल पर नए हैं और फर्स्ट टाइम ये वीडियो आप चैनल के माध्यम से देख रहे हैं तो गाइज़ फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल करें, ताकि आने वाले सभी नए वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। तो गाइज़ चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास ये 100 ml का कॉफलेट सिरप है। गाइज़, इस सिरप के साथ अभी आपको मिल जाता है एक कोल्ड बाम, जो कि हिमालय का ही है और काफ़ी अच्छा बाम है। सर्दी में काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला ये बाम है। आपको सर दर्द होता है, आपको किसी भी तरह का बॉडी में पेन हो रहा है, जॉइंट्स पेन है, या फिर आपको काफ़ी ज़्यादा तेज़ जुकाम हुआ है, तो आप इस बाम का यूज़ भी कर सकते हैं। दोस्तों, कॉफलेट सिरप का मेनली यूज़ किया जाता है खांसी के लिए। दोस्तों, जब भी आपको सूखी खांसी हो रही है, गले में इरिटेशन हो रहा है, सूखी खांसी और इरिटेशन के साथ साथ आपको खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, रात के समय आप आसानी से सो नहीं पाते हैं, इस तरह की खांसी में काफ़ी ज़्यादा काम करने वाला ये सिरप है। दोस्तों, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आयुर्वेदिक मेडिसिन्स को ऐड किया गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर मौजूद हैं। कॉफलेट के नाम से आपको मेडिकल स्टोर पे इजीली मिल जाता है। तो गाइस, जब भी आपको गले में खिंच वाली प्रॉब्लम है, गले में इरिटेशन हो रहा है, तेज़ खांसी हो रही है, सूखी खांसी काफ़ी ज़्यादा हो गई है और आपकी खांसी लंबे समय से ठीक नहीं हो रही है, तो आप अपने डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। हिमालय की ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है गाइस, इसके साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, बट फिर भी किसी पेशेंट को साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। गाइस, बात करेंगे अब इसके डोज़ की। तो डोज़ में अगर एडल्ट में डोज़ की मैं बात करूं तो आप यहां देख सकते हैं जो चिल्ड्रन की डोज़ रहती है, यानी कि 3 साल से लेकर के जो 12 साल के बच्चे हैं, तो उनको आधा चम्मच यानी कि 2.5 ml से लेकर के 5 ml तक इसको दिन में 3 बार भी दिया जा सकता है। इसके अलावा जो 12 साल से ऊपर उम्र वाले बच्चे हैं या फिर एडल्ट्स हैं, उनके लिए 1 से लेकर के 2 टीस्पून यानी कि 2 सादा चम्मच या फिर 5 ml से लेकर के 10 ml तक दिन में 3 बार इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। बाकी जिस तरह से भी आपके डॉक्टर ने डोज़ को रिकमेंड किया है, आप उस तरह से डोज़ को लेंगे तो बेटर है। तो गाइज़, ये इसके कुछ यूजेस थे, इसकी डोज़ थी। बात कर लेते हैं इसकी कुछ बेसिक प्राइस की। तो आप यहाँ देख सकते हैं एमआरपी जो इस पर है 110 रुपये एमआरपी है, बट आपको लगभग ये 100 रुपीज़ में दोनों ही चीज़ें मिल जाती हैं, जिसमें आपको कोल्ड वार्म फ्री मिलता है और 100 ml जो सिरप है कॉफलेट, इसकी जो एमआरपी 110 रुपये, 100 रुपये में आपको ईजिली सभी फार्मेसी स्टोर पर मिल जाता है। तो गाइज़, इस तरह से आपको सूखी खांसी में काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये सिरप रहता है। काफ़ी जल्दी आपको ये सूखी खांसी में राहत देता है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर कुछ शहद की मात्रा है, यानी कि 25% तक इसके अंदर हनी रहता है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ करता है। तो गाइज़, आज का ये वीडियो था कॉफलेट सिरप के बारे में। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो, आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ। मिलते हैं आपसे इसी तरह के नए मेडिसिन रिव्यू के वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, जय हिंद, धन्यवाद।